आज मुझे आपको अपडेट देनी थी कबूतर की बेबीज़ की, तो मैं सबसे पहले आपको दिखा दूँ ये जो मैंने शेड लगाया है यहाँ पर, क्योंकि जो पहले लगाया था बिल्ली ने जो है ना ख़राब कर दिया था, तो आज मैंने फिर लगाया। तो ये जो है ना एक गैस यहाँ पर आ गया है कबूतर। चलो चलो शाबाश, नहीं जा रहा तो फिर मैं आपको दिखा देता हूँ। गैस ये देखें बेबी माशाल्लाह से कितना एक्टिव और खुश हो गया है, और इसकी आइज़ भी ठीक हो गई हैं। तो अब मुझे आपको एक चीज़ दिखानी थी कि है ना, मैं आपको दिखाता हूँ अभी। गैस ये देखें मैंने जो है ना सफाई वफाई भी कर दी थी, और जो है ना लगा दी थी मैंने। इसमें भी मुझे अभी घास रखनी है, और यहाँ पर भी मादी बैठी हुई है अभी एक्स पे, और माशाल्लाह से बेबी देखी। बेबी के बारे में मैं कल वाली वीडियो में आपको दिखाऊंगा। तो मैं सबसे पहले जो है ना आपको मैं बता दूं, पानी भी खत्म हो गया इनका, तो मैं पानी भी रखूंगा अभी। चलने से इनकी आइज़ भी ठीक हो गई है बेबी की। और जो है ना गाइस, वीडियो में बताने का मकसद मेरा आज ये था कि अब इसकी तबीयत ठीक है या नहीं। तो आज मैं निकालता हूँ खाना और चेक करता हूँ कि बेबी खा रहा है या नहीं खा रहा। चलो चलो शाबाश, जल्दी से खा लो। तो गाइस माशाल्लाह से जो है ना बेबी भी खा रहा है थोड़ा सा, तो मैंने आज देखा माशाल्लाह से जो है ना खुद खा रहा है। कंटेंट पसंद है लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करिएगा। खुदा हाफिज़।